आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फेरोमैग्नेटिज्म मटेरियल के बारे में, क्या होते हैं हम वो सब चीजें देखेंगे। उनकी कुछ प्रॉपर्टी देखेंगे और उनकी कन्वर्जन को हम देखेंगे, हाउ दे आर कन्वर्टेड। ओके सो लेट्स स्टार्ट। बेसिकली यू हैव स्टडीड दैट फेरोमैग्नेटिज्म इज अ प्रॉपर्टी ऑफ मैनी मटीरियल लाइक आयरन। You have studied in your elementary classes. They are basically the permanent magnets. They are the magnets so that they are attract to pull towards or other magnets. And in physics, so basically, in physics there are many different types of magnetism we have studied, like paramagnetism, ferromagnetism, also diamagnetism. So we have to focus as per your syllabus on the ferromagnetism. Okay, it is the strongest one we are using that. It is also used in everyday in many technologies objects like television screens, credit cards. So we are using this also. An example of ferromagnetism is used to hold notes on a refrigerator door. What we are doing in daily life, many people maybe they have some work. So the person who is not at home, they will use to make notes and they used to stick on fridge और उसमें magnet होता है। So वो वाली property होती है ना हमारी, वो हमारी ferromagnetic वाली property, तो magnetic bar, magnetic stickers जो हम लोग लगाते हैं fridge में वो होते हैं, ठीक है। The quality of magnetism first apparent to the ancient world and to us today. So this is the quote we have written here. Now the characteristics. Ferromagnetic material is divided into tiny regions called magnetic domains, also known as vastus domains. इनको कहा जाता है magnetic domain भी कहा जाता है, क्योंकि छोटे-छोटे regions में divide जब होता है उनको कहा जाता है magnetic domain. Within each domain, the spins are aligned. Means अब आप याद रखना कि जो ferromagnetic material होता है उसमें basically होती क्या है चीजें, जो electrons होते हैं हम लोगों के, वो इलेक्ट्रॉन्स हमारी एक ही स्पिन को फॉलो करते हैं, एक ही डायरेक्शन फॉलो करते हैं, तभी वो स्ट्रॉन्ग फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी पोजेस कर पाते हैं। सो ये सब चीजें हैं, अब हम देखते हैं। और डोमेन्स, पर्टिकुलर डोमेन्स हम लोगों को प्रोवाइडेड होते हैं। बेसिकली फेरोमैग्नेटिक मटीरियल जो होता है निकल के अंदर होता है, कोबाल्ट और आयरन, यही तीनों मटीरियल पूरे पीरियोडिक टेबल में हमारे जो कि पोजेस करते हैं प्रॉपर्टी ऑफ फेरोमैग्नेटिज्म। So, ये देखो हमारा periodic table. Now here I can tell you that magnet Fe, cobalt Co or nickel Ni. These blue color boxes are the only material those who are possessing the material property of ferromagnetism. Or we can say that these are the ferromagnetic material. And the green one are the diamagnetic material here. All the boron, carbon, nitrogen, all these substances are having the diamagnetic property. Copper, zinc, gallium, arsenic, and all these. Okay, even hydrogen also, barium also. So the purple one, only chromium, it has the property of anti-ferromagnetic. Okay, anti-ferromagnetic. Only chromium possesses this property. We're not going in a deep part of these other ones. So the lone one, the white one, are the paramagnetism material. Paramagnetic material. Those material who possess the property of paramagnetism. So these are the materials. The whole periodic table. How to make magnet? So this is the just a revision part. So we can make magnet by stroking the magnets. Two magnets while stroking, we can make the magnet like this. Here we have taken this example. I have attached the picture here. And the second part by induction. So आप लोगों को पता है induction, जब हम यहाँ पे हमारा मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होता है उस तरीके से, जब हम करंट वगैरह पास करते हैं उस तरीके से हमारे पास हमारा मैग्नेट बन जाता है, तो ये प्रॉपर प्रोसेस है इंडक्शन का, ठीक है। देन नेक्स्ट वन इज इलेक्ट्रिकली। अब इलेक्ट्रिकली कैसे करना है,
अब इंडक्शन में बेसिकली हम मैग्नेटिक फील्ड का ही यूज कर रहे हैं, मैग्नेटिक मटेरियल को इस तरीके से कर रहे हैं कि मैग्नेटिकली हम इसमें मैग्नेटाइज कर पाए चीजों को, और इलेक्ट्रिकली हम जैसे यहाँ पे सोलोनाइड दिया गया और इलेक्ट्रिक सर्किट है, अब करंट पास करते हैं। अब इसमें क्या होता है, करंट पास करने की वजह से जैसे कि सोलोनाइड की अरेंजमेंट है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होती है एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। सो टेम्परेरी वी कैन से दैट हमारा ये जो मटीरियल है वो मैग्नेट बन चुका है। सो टेम्परेरी मैग्नेट्स इलेक्ट्रिकली हम लोग बना सकते हैं। सो अब मैंने आपको एक चीज बताई थी, ये चीज अब देखना, डू मैग्नेट्स इवन लूज देयर मैग्नेटिज्म? यस, वाया शॉक, वाया हीट एंड वाया डीमैग्नेटिक मटेरियल। अब आप देखो, अब बेसिकली हम फोकस करेंगे हीट वाले पार्ट पे। अब फेरोमैग्नेटिक मटेरियल क्या करते हैं, अब हम इनको करते हैं हीट, अब इनको हीट करते जाते हैं अप टू सर्टेन टेम्परेचर दे विल लूज देयर मैग्नेटिज्म एंड दे विल कन्वर्ट इनटू पैरामैग्नेटिक मटेरियल। दैट टेम्परेचर इज नोन एज क्यूरी टेम्परेचर एंड द प्रोसेस हम इसको करते हैं वो होता है हीटिंग प्रोसेस, और मटेरियल चेंज करते हैं अपनी प्रॉपर्टी और चेंज करते हैं ड्यू टू हमारे पैरामैग्नेटिज्म। सो ये रही सब चीजें। अब देखो, मैंने आपको पहले बताया इलेक्ट्रॉन्स का जो स्पिन होता है हमारा एक ही डायरेक्शन में होता है, एक ही जैसा होता है, तभी ये पोजेस कर पाते हैं फेरोमैग्नेटिज्म। कोई भी मटेरियल जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ऐसी चीजें करते हैं, जैसे कि हमारे पूरे पीरियोडिक टेबल में देयर इज आयरन, निकल एंड कोबाल्ट, दीज आर दी ओनली एलिमेंट्स और मटीरियल्स दे पोजेस द प्रॉपर्टी ऑफ फेरोमैग्नेटिज्म। व्हाई? बिकॉज द इलेक्ट्रॉन्स इन दैट are moving in the same direction, having the spins in the same direction. That's why these materials having the property of ferromagnetism. Then, as I told you that ferromagnetism process जो है जब हमारा क्यूरी टेम्परेचर तक रीच कर जाता है तो क्या होता है, हमारे जो स्पिन्स होते हैं उनकी डायरेक्शन जो होती है एक जैसी नहीं रहती है, डायरेक्शन क्या हो जाती है, चेंज होने लग जाती है, जिसकी वजह से वो पोजेस कर लेते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ पैरामैग्नेटिज्म। ओके, अब उसी तरीके से डाइपोल्स आप देख लो, डाइपोल्स हम लोगों को पता है क्या होता है, एक ऐसा पेयर ऑफ चार्ज, वो चार्ज अपोजिट होने चाहिए, प्लस माइनस जैसे हो गया या माइनस प्लस, और कुछ डिस्टेंस होना चाहिए और चार्जेस का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। होल अरेंजमेंट फॉर्म्स द डाइपोल। तो मैग्नेटिक डाइपोल, अ क्लोज सर्कुलेशन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, अ सिंपल एग्जांपल इज सिंगल लूप ऑफ वायर विद इलेक्ट्रिक करंट फॉलोइंग थ्रू इट। सो ठीक है, ये रही एग्जांपल। सो ये डोमेन्स का आप देखना, क्यूरी टेम्परेचर मैंने आपको अभी बताया क्या होता है। सो दिस इज द लाइव एग्जांपल हाउ अ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल वी कैन मेड दैट। सो दिस इज व्हाट वी कंक्लूड, what if we have studied that paramagnetic materials that have some magnetization on their own, this means that at temperature of absolute zero and without any magnetic field from any object they are still magnet. The reason is that the electrons in the material have a spin. Okay, in a ferromagnetic material the electrons like to have all these spins going on way giving one some magnetism. Usually the temperature is increased, the magnetization goes down. जब हमारे पास क्या होता है, हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं हमारा मैग्नेटाइजेशन कम होता है। ये क्यों होता है, ये टेम्परेचर मतलब इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं मटेरियल के वो कुछ हद तक अपना जो मतलब नेचर है ना वो चेंज करते हैं। अब मैग्नेट के केस में उनके स्पिन्स जो होते हैं परफेक्टली गोइंग ऑन होते हैं, परफेक्टली मूव कर रहे होते हैं, लेकिन जब हीट करने से उनमें छेड़खानी हो जाती है तो मैग्नेटिज्म खत्म होने लगता है। वही टेम्परेचर होता है हमारा क्यूरी टेम्परेचर। ये चेंजेस ऑफ मटेरियल, इट दिस चेंजेस विद डिफरेंट मटेरियल, हर एक मटेरियल के साथ अपना अपना सर्टेन टेम्परेचर पे वो रिएक्ट करेंगे। तो हमारा ये रहा फेरोमैग्नेटिज्म का प्रॉपर पार्ट। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस लेक्चर एंड आई होप दिस विल बी क्लियर टू यू।